दुनिया का वह पंछी जो रिवर्स गियर की तरह पीछे की ओर भी उड़ सकता है। दुनिया के अधिकांश पंछी आगे की ओर एक ही दिशा में उड़ सकते हैं। दुनिया का सबसे छोटा पंछी हमिंग बर्ड है। यह क्यूबा में पाया जाता है और यह माचिस की तीली से भी छोटा हो सकता है। दुनिया का सबसे छोटा पंछी हमिंग बर्ड है। यह क्यूबा में पाया जाता है और यह माचिस की तीली से भी छोटा हो सकता है।